हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए खांसी के लिए घरेलू नुस्खा। काली मिर्च बहुत बारीक पिसी हुई में 4 गुना गुड़ मिलाकर आधा आधा ग्राम की गोलियां बना लें। दिन में 3 से 4 बार गोलियां चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि सबसे पहले हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।